अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर मुज़म्मिल इरशाद और आज हम बात करेंगे हिचकी यानी हिकअप्स पे। आप में से कई लोगों ने हिचकी या हिकअप्स को एक्सपीरियंस ज़रूर किया होगा या घर में किसी ना किसी को हिचकी करते हुए देखा ज़रूर होगा। आमतौर पे जो हिचकी होती है, ये बहुत सारी वजूहात की वजह से होती है। उसमें से मैदे के मसाइल हो सकते हैं, आपके दिल की बीमारियाँ हो सकती हैं, दिमाग की बीमारियाँ हो सकती हैं, ठीक है। इसके अलावा कोई स्ट्रेस है उसमें भी हो सकता है, और किडनी की बीमारियाँ यानी गुर्दों की बीमारियों की वजह से भी हिचकी शुरू हो सकती है। आमतौर पे जब हिचकी लगती है तो ये सेल्फ लिमिटिंग होती है, खुद ब खुद ख़त्म हो जाती है, और या फिर थोड़ा सा पानी पीने से भी ठीक हो जाती है। लेकिन बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हिचकी ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही होती या बार बार हो रही होती है, और उसमें 100 के करीब ऐसी वजूहात हैं जिनका तल्लुक़ दिल की बीमारियों से, मैदे की बीमारियों से, दिमाग की बीमारियों से या गुर्दों की बीमारियों से होता है। जब आपकी हिचकी ख़त्म ना हो रही हो और आप घर में हो तो आपने क्या करना है? घर में रहते हुए आपने कौन-कौन से काम करने हैं जिससे आपकी हिचकी ख़त्म हो सकती है? आपने एक शापर लेना है, ऐसा शापर जिसके अंदर कोई सुराख ना हो। आपने उस शापर को मुँह पे ऐसे रखना है, मुँह और नाक पे, ठीक है? और उसके अंदर साँस लेना है और ख़्याल करना है कि आपने उसको टाइट करके पकड़ना है ताकि उससे हवा बाहर ना जाए। इससे होता क्या है कि आपकी जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो बढ़ती है। जब वो दोबारा साँस के ज़रिए अंदर जाती है तो आपकी हिचकी ख़त्म होती है, क्योंकि CO2 जब बढ़ती है, कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ती है, तो इसका एक रोल है जो दिमाग के अंदर सेंटर है, उसको सप्रेस करती है और आपकी हिचकी ख़त्म हो जाती है। अगर आप ये शॉपर वाला काम नहीं कर सकते तो आपने उस बंदे की जिसको हिचकी हो रही है, आपने उसकी ज़बान की टिप को पकड़ के बाहर की तरफ थोड़ा ज़ोर लगा के खींचना है। थोड़ी देर के लिए उससे भी हिचकी ख़त्म हो जाएगी, या फिर उसे कहना है कि दानेदार चीनी खाए। दानेदार चीनी लेनी है 1 चम्मच, उसको उसके मुँह में रखना है और आहिस्ता-आहिस्ता गले के नीचे गुज़ारेगा तो उससे भी हिचकी ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा एक और तरीका भी है कि उसने अपना साँस रोकना है, ठीक है? नाक और मुँह बंद कर ले, जितनी देर वो साँस रोक सकता है रोके, उससे भी हिचकी ख़त्म हो सकती है। अगर नहीं होती तो फिर ये ट्राई करें कि साँस थोड़ी देर रोकेगा, एक जो रेस्पिरेटरी जो साइकिल है वो थोड़ा प्रोलॉन्ग होगा तो उससे भी हिचकी ख़त्म हो जाएगी। इसका भी वही मैकेनिज़्म है कि कार्बन डाइऑक्साइड जिस्म के अंदर बढ़ेगी तो हिचकी ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा और भी कई तरीके हैं, जैसे कि अगर कोई मरीज़ है उसने नाक की नाली लगाई हुई है तो वो नाक की नाली को हिलाने से भी उसकी हिचकी ख़त्म हो जाएगी। या फिर आप कोई चम्मच या कोई आप टंग डिप्रेसर लेके उसका जो यूव्यूल है जिसे हम कवा कहते हैं आम ज़ुबान में, तो उसको थोड़ा-सा ऊपर की तरफ करेंगे तो उससे भी हिचकी ख़त्म हो जाएगी। अगर ये इन सारे तरीकों से हिचकी नहीं ख़त्म होती तो फिर आपने हॉस्पिटल जाना है, डॉक्टर से मशवरा करना है और दवाई शुरू करनी है। दवाई में आप बैक्लोफिन के नाम से गोली मिलती है, मीटोमाइड के नाम से यानी मीटोक्लोप्रामाइड के नाम से दवाई आती है, वो यूज़ कर सकते हैं। अगर इन सब तरीकों से ख़त्म नहीं होती तो फिर आखिरी तरीका वो नशा या एनेस्थीसिया होता है। शुक्रिया।